अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप यू आर डूइंग वेल। मेरी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि प्लीज अपने कैमराज ऑन कर लें सो वी कैन स्टार्ट द सेशन। सर हामिद हैज ऑलरेडी जॉइंड अस। थैंक यू सो मच बराक, हमजा, नसा, एलवीना, थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर जॉइनिंग इन एंड फॉर ओपनिंग द कैमराज। ओके सो हामिद भाई हैज जॉइंड अस। तो हामिद भाई एक एंटरप्रेन्योर है एंड ही इज द फाउंडर एंड सीईओ ऑफ शाहरुख टेक्नोलॉजीज। हामिद भाई और मेरी मुलाकात तब हुई जब हम लोग आईबीए कराची के अंदर थे और हम लोग एक ही स्ट्रीम का पार्ट थे। सो हामिद भाई से मेरी तब मुलाकात हुई। हामिद भाई लाहौर की 70% इवेंट मैनेजमेंट जितना भी सेक्टर है उसको कवर कर चुके हैं, है ना हामिद भाई? आप खुद भी बताएंगे और आहिस्ता आहिस्ता वो पूरे लाहौर की स्पेशली इवेंट मैनेजमेंट इंडस्ट्री को डिस्ट्रप्ट करने जा रहे हैं थ्रू हिज इनिशिएटिव्स। अ ग्रेट पर्सन, पीयू के अंदर, पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर एंटरप्रेन्योरशिप के कोर्स को लीड कर रहे हैं। इससे ज्यादा मैं शायद कुछ ना जानता हूँ, लेकिन हामिद भाई आपको बहुत कुछ इस सेशन में बताने लगे। आई विल बी इन द सेशन और आप लोगों के जो क्वेश्चन हैं, जो क्यूरीज हैं, यू कैन आस्क हिम एंड जितनी आपकी जो लीडरशिप का स्पेशली रोल था, यू कैन क्लियर योर डाउट्स टुडे। हामिद भाई मैं आपको स्पॉटलाइट कर रहा हूँ एंड यू कैन स्टार्ट। Okay, so first of all, Assalamu alaikum everyone. It's really great to be here with all of you young amazing guys, and thank you very much Saad for the generous introduction. I will start with the things that you haven't mentioned. So currently I'm a visiting faculty member at Punjab University College of Information Technology. I have done my master's in development studies back in 2016 and have served the software industry for more than 7 years. So I started my entrepreneurial journey back in 2017 with an idea of event technology company, right? So at that time we faced a backlash, we faced so many negative comments that you are trying to start an event technology company here in Pakistan where the SAT culture prevails, where people are not ready for technology shift and technology adoption, and you are trying to convince people to organize their events online. So no one actually believed in the idea, but later on, thanks to COVID made all of us realize that events can be online. So as in the current setup, we are connected in an online sort of setup. So COVID also made people realize that not only event can be online, but the event setup sort of things, like if you want to book some vendor for your event, maybe it's your wedding event or party event, or it can be some corporate event, so you can book that vendor online as well. So people used to have a sort of hesitation back then that no, it's my lifetime event, I am not gonna ruin it. But once again, I'm really thankful thanks to COVID again, people realize this thing that it is possible, we can book our event vendors online. Right, so that was the first initiative I took as an entrepreneur. EventMag.com is launched in Pakistan and US market. It's currently operating primarily in US market. And in Lahore, Pakistan, we have captured almost a big chunk of market, as Saad just told. I'm not going to reveal the exact figure, but yeah, it's more than 70% of the Lahore event market at the moment. And the latest figure is way more than 70%. But that will be better revealed in our quarter two report. So I'll be waiting for Q2 to be completed so that our team can officially announce that good figure. Right, so that was not the only startup I have taken so far. Our team has taken multiple startups and I would like to talk about them as well, because this is related to what I'm going to talk about today, leadership in digital era. Because now the concept of leadership is totally changed. In early days when we were growing up, we heard the term millennial leadership, because most of us are millennials. I believe that most of us are millennials, or we may have some Z generation kids as well. But still the Z generation also understand how millennials think and how they take decisions. So millennial leadership was
a term, it was a buzzword. We were not aware what exactly it is. But when we really dig down and we tried to narrow it down what exactly it is, we came to know that it is the digital leadership sort of thing. Millennial word has nothing to do with the word leadership unless and until you make it digital, right? So the paradigm shift that we saw in the leadership domain was primarily from coming from conventional sources to digital sources. And yeah, this particular thing also influenced a lot my own entrepreneurial journey. My entrepreneurial journey, my leadership journey suddenly went digital, because that is the era we are living in. And if you are living in an era, you have to follow that rules. Here, I would like to tell you guys an example of how nature works, right? I belong to a religion, Islam, and I believe that most of you would also be belonging to the same religion, as I can see your name. So I am seeing a lot of Muslim names over here, but I don't mind if you belong to any other religion. Right. So in Islam, we have seen a thing called miracle. Almighty has blessed his prophets with miracles, different miracles. And when we dig down that what prophet is being blessed with what miracle, so we come to know that the best of that era is being blessed to that particular prophet, right? So Jesus was in an era of medical revolution. So Almighty blessed him with a miracle that he can cure people. Even he can go beyond that, he can make a dead person alive again. So that was a sort of miracle that was being gifted to Jesus. In the era of Moses, Moses was blessed with a miracle of, I should say, magic. Well, magic is not the right word. It does not suit a prophet, but just to make you guys understand. So the Moses was blessed with magic because in the government of the emperor of that time, there came multiple people in that setup of government. And they challenged Moses, and Moses offered his asa, his stick, in front of them, and his asa became a larger snake. It was a sort of a magic that happened just there, right? So every prophet, he got blessed with the best of his era, right? So I would like to stop here for a moment, and I would like to ask you guys if I'm totally clear to you guys, I'm audible, everything is fine with the session so far. Anyone can answer? Like, yes. I'm seeing. Right. Okay. So I'll try to make it a little interactive. I'll ask you guys a few questions, and I guess I can't see your full names in this particular screen setup, so I'll maybe call you with your shirt color name. Is it fine? Because I'm seeing someone with a white shirt, someone with a black shirt, someone with a red shirt with few stars on that. So you know what you are wearing, right? So if I call you by your name, you can totally relate to that, right? So yahan pe main ek bada asaan sa sawal puchna chahunga ki chuke mostly audience hamari mujhe Pakistan ki local audience lag rahi hai, to what would you guys say, ke should I continue in English or Urdu? What is more convenient with you guys? So if you are comfortable with Urdu, just raise your hand like this. Okay, I'm seeing no hand raised. Okay, there are few. Right. So 1, 2, 3. Only 3 people are comfortable with Urdu. Rest of you are 4, 5. Wow. Okay. 7, 8, 9, 10. Use your power of vote. We live in a democracy. अगर आप लोग वोट नहीं करेंगे तो आपकी बात नहीं मानी जाएगी. ये भी आपने रिसेंटली एक फिनोमिना देखा भी होगा. We live in a ridiculous democracy. We are recording it. I should not say that thing, but yeah, that's the fact. Right. So we got 7 votes in favor of Urdu, and we are 15 in total. So it's a tie.
right? Because I'm excluded because I'm the speaker, National Assembly. I'm not counting my own vote. So I will ask Saad. Saad, should I continue in Urdu or English? Your call. You are speaker, Qaumi Assembly. Okay, so Hawan bhai, I think you can go with the flow or hybrid chale jaye, you can use both of the language languages. So you may okay, perfect. Session in English, English or either Urdu language. It makes perfect sense, right? Right. So hum log baat kar rahe the ki every prophet is being blessed with the best of his era, right? So prophethood is now ended. Ab koi prophet nahi aana, koi nabi nahi aana. So Islam tells us that in this particular era, who is gonna guide the people? So there is a hadith that says that ulama of this particular ummah are gonna lead, right? So ab ye jo is ummat ke ulama honge, ulama is a very broad term. Ulama are not the ones who are like only religious scholars. Other sort of scholars are also ulama. So you don't necessarily need to be a religious scholar to be entitled as a alim. Alim is a very broad term. Anyone with ilm of something is an alim, right? So, ab ye to is tarah se hoga. Ab aapko ye samajhna hai ki aapke era ka best kya hai aur aapko usme best hona hai. So we are living in an age of information technology. There is no doubt about it. Ye sach hai. और हमारे जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस की अगर आप हिस्ट्री देखें, अगर आप लोग इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं आप में कुछ, तो देर वाज इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 1.0, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 2.0, 3.0 और आजकल हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 के दौर में जी रहे हैं. एंड ऑल दिस इज अबाउट टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन एंड एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन. तो अब आपकी जितने भी लीडरशिप स्ट्रेटजीज हैं, दे शुड बी अराउंड दीज थिंग. वन थिंग आई एम गोना टेल यू के इस शिफ्ट से कोई खास चेंज नहीं आ गया. मतलब ऐसा कोई चेंज नहीं आ गया कि लीडरशिप की कोई नई टाइप इंट्रोड्यूस हो गई है. डिजिटल लीडर्स के नाम से अभी कोई मार्केट में नया शोशा नहीं आया. लीडर्स आर लीडर्स. ऐसा नहीं होता कि डिजिटल लीडर्स कोई लीडर्स की नई कैटेगरी आ गई है. नो, इट्स नॉट लाइक दैट. द बेसिक्स, द फंडामेंटल्स, द एसेंशियल्स ऑफ लीडरशिप आर स्टिल द सेम. लेकिन क्या हुआ कि स्ट्रेटजीज में थोड़ा चेंज आ गया. ये बड़ा बारीक सा पॉइंट है, आपने समझना है इस बात को, कि कोई नया टाइप या नई कोई क्लासिफिकेशन इंट्रोड्यूस नहीं हो गई. बेसिक्स वही है. एक लीडर कल भी वही था जो लोगों के लिए एम्पाथ था, जो लोगों के मसलों को समझता था, जो लोगों के मसलों को हल करना चाहता था, जिसके अंदर लीड करने की कैपेबिलिटीज थी. आज भी लीडर वही है. सिर्फ फर्क क्या हुआ है, स्पेस का फर्क हो गया. जैसे हमने शुरू में डिजिटल इवेंट्स की एग्जांपल ली, कि इवेंट्स पहले भी ऐसे ही होते थे कि एक बंदा बात करता था, काफी सारे लोग सुनते थे, किसी का क्वेश्चन होता था वो हैंड रेज करता था, किसी ने वोट करना होता था वो हैंड रेज करता था. तो अभी भी वो वैसे ही रहा है, कुछ बदल नहीं गया, सेटअप इज सेम. सिर्फ क्या हुआ है कि आप उसको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ले आए. तो सेम इज द केस विद द लीडरशिप थिंग, कि आपने कुछ बदल नहीं दिया, सारा कुछ सेम टू सेम ही है. लेकिन सिर्फ एक चीज चेंज हुई है कि अब आपका प्लेटफॉर्म चेंज हो गया. वही बातें जो आप पहले एक फिजिकल सेटअप में करते थे, वो इन सेटअप में कर रहे होते हैं, राइट? अच्छा, अब ये जो मिलेनियल लीडरशिप थी, इसके साथ कुछ मसले मसाइल भी हैं, इसके बारे में हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं. इस टर्म ने जोर कब पकड़ा, इसकी हिस्ट्री क्या है? इसकी हिस्ट्री आती है जब आज से चंद साल पहले हम लोग अरब में अरब स्प्रिंग के नाम से एक फिनोमिना ऑब्जर्व करते हैं, कि अरब के जितने मेजर कंट्रीज हैं उनकी जो टेरिटरीज में एक रेवोल्यूशन आता है, वो अपनी हुकूमतों के खिलाफ उठ खड़े होते हैं. वो कहते हैं कि हमें डिक्टेटरशिप नहीं चाहिए, वी नीड डेमोक्रेसी. तो अरब स्प्रिंग के नाम से एक रेवोल्यूशन आता है और नौजवान तबका उठ के, डिजिटल लीडर उठ के पूरे कंट्री के डायनामिक्स को चेंज कर देते हैं. नॉट ओनली अ कंट्री, एक पूरे के पूरे रीजन के डायनामिक्स चेंज होते हैं. तो इन दैट पर्टिकुलर टाइम फ्रेम, ये जो एक टर्म थी मिलेनियल लीडरशिप की या डिजिटल लीडरशिप की, ये कॉइन टॉस होता है. और इसके बाद से फिर इसके अराउंड बहुत ज़्यादा डिबेट शुरू होती है. और ये जो रिसर्चर्स होते हैं हमारे पास, इनको तो टॉपिक चाहिए होता है कोई ना कोई रिसर्च करने के लिए. तो इसके बाद ये रिसर्च का एक हॉट टॉपिक बन जाता है. लीडर्स को देमसेल्फ इससे कोई खास सरोकार नहीं है कि
क्या चल रहा है अभी दुनिया में या उस पर क्या रिसर्च हो रही है, बट द पीपल हु आर रिसर्चर और हु आर ऑन द फिक्शन साइड ऑफ स्टोरी, जिन्हें ये प्रिडिक्ट करना होता है कि आज से 10 साल बाद क्या होगा. क्योंकि जो लीडर है उसने दो हैट्स पहने हुए हैं, उसने एक तो ये हैट पहना हुआ है कि उसको करंट एग्जीक्यूशन को भी फुलफिल करना है, और एक उसने दूसरा हैट पहना हुआ है कि उसने ये देखना है कि आज से 10 साल बाद क्या होगा. उसको बिगिनरी भी होना चाहिए, लेकिन रिसर्चर ने सिर्फ एक हैट पहना होता है और वो ये हैट होता है कि आज से 10 साल बाद क्या होगा. फिक्शन क्या कहती है कि हमने पिछले हिस्टोरिक डाटा को सबको देखना है और उसकी बेस पे हमने जर्नलाइज करके डिसीजन लेना है कि आज से 10 साल बाद क्या होगा. तो उस टाइम पे अरब स्प्रिंग के टाइम पे आपको जब भी कभी टाइम मिले इसको जरूर डिटेल से स्टडी कीजिएगा कि अरब स्प्रिंग एग्जैक्टली थी क्या, उसके क्या क्या बेनिफिट्स हुए और उसके क्या क्या ड्रॉबैक्स भी थे. क्योंकि जरूरी नहीं होता कि हर चीज़ हमेशा सारी की सारी अच्छी ही हो. तो अरब स्प्रिंग के बाद से इस टर्म ने काफ़ी जोर पकड़ा रिसर्च में, इसका बड़ा अमल दखल देखने में आया. और उसके बाद एक और बड़ी मज़े की डिबेट शुरू हुई, और वो डिबेट ये थी कि फिर इसका क्या मतलब है कि क्या आप लोग ऑनलाइन इन्फ्लुएंसर्स को लीडर कहते हैं. कि अगर एक शख्स है उसके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि उसके सोशल मीडिया पे या किसी भी मीडिया पे कोई 10 लाख फॉलोअर्स हैं, कोई 20 लाख फॉलोअर्स हैं, तो हैविंग फॉलोअर्स और बीइंग एन इन्फ्लुएंसर क्या ये चीज़ आपको लीडर बनाती है, या लीडर कुछ और होता है, उसके फॉलोअर्स हों ना हों, उसके ऑनलाइन पोस्ट पे लाइक्स आए ना आए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. तो वैसे अगर हम लोग यहाँ थोड़ा सा रुकें और मैं आप लोगों से पूछूँ कि इन्फ्लुएंसर वर्सेज लीडर की ये जो एक अनएंडिंग डिबेट है, इसमें आप लोगों की क्या राय है, तो मैं थोड़ा सा आपको टफ टाइम दूंगा. आपके माइक भी ऑन करवाएंगे हम लोग. तो आई विल स्टार्ट विद द गाय हु इज वेयरिंग द सेम कलर एज आई एम वेयरिंग. सो द गाय विद वाइट शर्ट एंड यू नो या ही स्माइलिंग एज वेल आई कैन सी, मोहम्मद हमजा, मिया मोहम्मद हमजा. जी हमजा, क्या कहते हैं आपके? अस्सलाम वालेकुम जी. जी वालेकुम अस्सलाम. सर मेरे ओपिनियन में वी आर टोटली मिसगाइडेड, स्पेशली आवर जनरेशन. अगर मैं हमारे एशिया की बात करूं या स्पेसिफिकली अपने कंट्री की बात करूं, तो मेरे ख्याल से लीडर प्लान को एग्जीक्यूट करता है, प्लान करता है टीम के साथ, और इन्फ्लुएंसर जो है ना, पॉजिटिव और नेगेटिव साइड लीडर्स की भी है और इन्फ्लुएंसर्स की भी है. इफ वी लुक अवे इन द पास्ट वी हैव अ लॉट ऑफ एग्जांपल्स ओवर देयर, बट इन माय ओपिनियन हमारी जनरेशन स्पेशली जो है वो इन्फ्लुएंसर्स को एज अ लीडर लेके चल रही है और लीडर्स को नेग्लेक्ट कर रही है. यू आर एब्सोल्युटली राइट. आई एम नॉट हियर टॉकिंग अबाउट, या शॉर्टली टॉकिंग अबाउट एनी स्पेसिफिक पॉलिटिकल पार्टी और नथिंग, बट वी हैव लीडर्स ओवर देयर. इफ वी सॉ इन आवर इंस्टीट्यूट्स, इन आवर होम्स एंड इन आवर लाइव्स, स्पेशली फ्रॉम ग्रोइंग अप फ्रॉम अ लिटिल एज टू अ टीन एज एंड देन अ लॉट अ लिटिल मैच्योर एज, वी हैव सीन लीडर्स. बट वट मैं पर्सनली मैं अब जाके एहसास हुआ इस एज में, 22-23 साल की एज में, यार काश उस बंदे को फॉलो किया था, ज्यादा अच्छा था, ना कि उस वक्त जो लीडिंग एरिया था उधर चले जाते हम. इन्फ्लुएंसर दे लीड अस, बट दे आर जस्ट फॉर नॉट हैविंग अ पाथवे देयर. उनको हमें फॉलो नहीं करना, वी कैन हैव बीइंग सोशलाइज विद देम, वी कैन यूज देम, लीडर्स कैन यूज इन्फ्लुएंसर्स. Right. But influencers cannot be leaders. That's my opinion overall. Now that's the point I was trying to make here. यही मैं बात आप लोगों को समझाना चाह रहा था कि अगर हम इसको short में put together करना चाहें, आपने बहुत खूबसूरत बात की, I really appreciate that. तो in short it is like के all the leaders are influencers. ये leaders की एक inbuilt quality होती है, but not all the influencers are leaders. ऐसा नहीं है. इट्स अ सिंगल वे जर्नी कि तमाम लीडर्स इन्फ्लुएंसर होते हैं बाय डिफॉल्ट, ये उनका एक करेक्टरिस्टिक होता है, लेकिन इससे ये कतन मतलब नहीं है कि अब आप इन्फ्लुएंसर्स को भी लीडर समझना शुरू करते हैं. ये बात समझ आ रही है? बड़ी वैसे आसान सी बात है, ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है कि इन्फ्लुएंसर काफ़ी और लोग भी हो सकते हैं. दे कैन बी डूइंग रिडिकुलस थिंग्स दैट दे कैन बिकम इन्फ्लुएंसर. बट अगर आप एक पेपर है आपके पास, उसमें 10 सवाल हैं और हर सवाल के 10-10 नंबर हैं, और उसमें से एक सवाल ये भी है कि आपको इन्फ्लुएंसर, आप अच्छे इन्फ्लुएंसर कैसे बनेंगे, तो ठीक है आपने उस 10 सवाल के नंबर में 10 नंबर के सवाल में 10 में से 10 नंबर ले लिए हैं, लेकिन बाकी के 90 नंबर कौन लेगा?
तो अगर आपके वो बाकी के 90 नंबर नहीं है तो यू आर नॉट अ लीडर, यू आर मेरली ओनली एन इन्फ्लुएंसर, दैट्स इट, सो बी देयर. इसकी एक अभी जो रिसेंट वर्ल्ड में काफी सारी एग्जांपल्स हमने देखी हैं, एज वी आर रिकॉर्डिंग दिस सेशन, तो मैं थोड़ा एब्स्ट्रैक्ट में यूज करूंगा कि रशिया के पड़ोस में एक कंट्री के प्रेसिडेंट साहब को इलेक्ट किया गया और ही वॉज एन इन्फ्लुएंसर, ही वॉज अ मीडिया पर्सन, ही वॉज अ कॉमेडियन, और उसके बाद एकदम से वो प्रेसिडेंट बन जाते हैं और प्रेसिडेंट बन के फिर उनसे चीज़ें संभाली नहीं जाती, तो क्योंकि वो लीडर नहीं है, ही इज जस्ट एन इन्फ्लुएंसर. फिर हमने यही चीज़ ऑब्जर्व की विद इन पाकिस्तान भी, कि एक इन्फ्लुएंसर को हमने लीडर के तौर पर पुट इन किया और उसका क्या रिजल्ट आया वो हम लोगों ने देख ही लिया. उसके अलावा अरब स्प्रिंग के बाद जब इन्फ्लुएंसर्स को पावर में लाया गया तो उसके बाद वहाँ क्या हुआ, वो इकोनॉमीज जो बड़े अरसे से स्टेबल चल रही थी वो सड़क पर आ गई. क्यों? क्योंकि उनका होमवर्क कंप्लीट नहीं था. उन्होंने गो एक्स वाई जी गो का नारा तो जरूर लगा लिया बड़ा सक्सेसफुली, लेकिन जो आएगा वो आके करेगा क्या, कोई स्ट्रेटजी नहीं थी, कोई रोड मैप नहीं था, कोई विजन नहीं था, कुछ नहीं था पास, सिर्फ एक नारा था उनके पास कि इसको भेजना है. अब इसको भेज के आगे क्या करना है, नथिंग लाइक दैट दे हैड. हमजा ने हैंड रेज किया, जी हमजा अब करें बात. सर मैं इसमें एक और बात ऐड करना चाहूंगा कि मे बी वी हैव अ लिटिल कंफ्यूजन ओवर हियर, बट अ लीडर कैन ओनली बी अ सिंगल पर्सन. व्हाट एन लीडर मेक्स टू बी एन इन्फ्लुएंसर, एक लीडर को इन्फ्लुएंसर उसकी टीम बनाती है, बिकॉज़ देयर आर सॉर्ट ऑफ डिफरेंट माइंडसेट्स ओवर देयर व्हिच जो कि उसको गाइड करते हैं प्रॉपरली कि इफ यू आर अ लीडर वी विल गिव यू एन ऑब्जर्वेशन ओवर टू यू एंड योर प्लान्स, सो इट मेक्स हिम एन इन्फ्लुएंसर. Okay, so you can't be misguided over there that he is a leader, he may be an influencer. No, he may be an influencer by his following team. Different mindsets make you an influencer. If you approve those ideas by a leader, you will be an influencer because those ideas gonna hit each and every person in the country, in your community or in your environment. This is all right. So Hamza, yes, you are partially right, but partially not. Sorry to say that. Because research and the medical sort of studies and you know all the history that does conflict here, or history aapki ye batati hai aapko ki leaders inki ek intrinsic property hoti hai. Intrinsic properties wo hoti hai ki jisko agar nikal diya jaye na to wo cheez baki nahi rehti. Kuch properties aapki aisi hoti hai wo add-ons hoti hai, like agar aap usko minus bhi kar do to still that entity does exist. But intrinsic properties are those कि अगर आप उनको निकाल दो तो वो entity exist नहीं करती. तो leaders की intrinsic property होती है कि ये influencer होते हैं, इनको कोई influencer बनाता नहीं है. Leaders को leaders बनाया नहीं जाता, leaders होते हैं. ठीक है, ये बात तो आप लोग clear कर लें कि ये तो ऐसा कोई game नहीं है कि जी आप किसी को भी उठा के लाएंगे और आपकी hashtag establishment उसको leader बना देगी. एस्टैब्लिशमेंट हीरो ज़रूर बना सकती है, एस्टैब्लिशमेंट में सब आ जाते हैं, मीडिया आ जाता है, अदलिया आ जाती है, आपकी सिविल सोसाइटी आ जाती है, आपकी आर्म्ड फोर्सेज आ जाती हैं, एवरीवन. सो दे कैन मेक हीरोज, दे कैन मेक देम जीरो एज वेल व्हेनेवर दे वांट, बट दे कैन नेवर एवर मेक और ब्रेक अ लीडर. लीडर आप होते हैं, ये आपके अंदर होती है चीज़, ये आपकी इंट्रेंसिक प्रॉपर्टी है. और जब आप लीडर होते हैं तो फिर आप इन्फ्लुएंसर भी होते हैं, वो चीज़ आपकी ज़ात में होती है, आप किसी के कहने की वजह से नहीं. लाइक अगर आप किसी लीडर को फॉलो करते हैं तो आप इसलिए फॉलो नहीं करते कि किसी ने आपको कहा उसको फॉलो करने के लिए, उसकी अपनी जात की कुछ पॉजिटिव वाइब्स होती हैं, एक कनेक्शन आपका डेवलप हो रहा होता है उसके साथ, आप उसकी बात के साथ सिंक कर रहे होते हैं, एंड देन यू फॉलो हिम. और आपके इसी सवाल से जो एक और खूबसूरत बात मुझे याद आई है, ऑल्दो वो मैंने लिखी भी हुई है पहले से, सिर्फ याद ही नहीं आई मुझे, वो दो और चीज़ें हैं कि इसमें दो एंटिटीज और आ जाती हैं. एक होते हैं वो तबका जिसका ये मानना है कि यू हैव टू लीड, यू हैव टू फॉलो बिफोर यू लीड. पहले आप किसी अच्छे लीडर को फॉलो करें, उसके साथ बैठें, सीखें चीज़ें, चीज़ें प्रैक्टिस करें, और आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ आप चीज़ें सीख जाएंगे और एक वक्त आएगा कि आप भी लीडर बन जाएंगे. तो ये एक बहुत बड़ा स्कूल ऑफ थॉट है जो कि रिसर्च में भी पाया जाता है, जो कि मेडिकल साइंसेज में भी पाया जाता है, और जो कि न्यूरो साइंसेज में भी पाया जाता है. ये मैं आपको कोई तुक्का लगा के बात नहीं बता रहा, ये बड़ी वेल रिसर्च्ड बात है कि एक पूरा स्कूल ऑफ थॉट है जिसका ये मानना है कि यू हैव टू फॉलो इन ऑर्डर टू लीड. लेकिन दूसरी तरफ एक और स्कूल ऑफ थॉट पाया जाता है, ऑल्दो वो तादाद में थोड़े कम है, उनका मानना ये है कि लीडर्स आर बॉर्न, दे कैन नॉट बी लाइक ट्रेंड और क्रिएटेड और मेड. ऐसा नहीं होता, ये बॉर्न आपकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं आपके अंदर गॉड गिफ्टेड,
और बस ये किसी राइट टाइम का वेट कर रही होती हैं कि आपने हिट किस टाइम पे करना है। कुछ लोग हैं वो बॉन्ड लीडर तो होते हैं लेकिन उनकी वो जो सलाहियात खुल के सामने आती हैं वो शायद 30 ईयर्स ऑफ एज के बाद आती हैं, किसी की 40 ईयर्स ऑफ एज के बाद आती हैं, कुछ को बिल्कुल ही 50 ईयर्स ऑफ एज के बाद याद आता है। कुछ माशाल्लाह हमारे साथ भाई जैसे ज़बरदस्त किस्म के बच्चे होते हैं, ये बड़ी अर्ली ये काम कर रहे होते हैं, ठीक है जी। तो ये डिफरेंट हो सकता है, लेकिन जो स्कूल ऑफ थॉट है उसका ये मानना है कि होते ये बॉर्न लीडर ही हैं, इन्होंने किस टाइम पे हिट करना है वो टाइम का तयन काफ़ी सारे फैक्टर्स कर सकते हैं। तो एक तो आपकी बात से ये बड़ी ज़बरदस्त बात मुझे याद आई, और एक और याद आई है, लेकिन मीन वाइल वी हैव अ क्वेश्चन। तो हसन इफ यू कैन वेट अ लिटल, मैं आपका अपना दूसरा पॉइंट क्लियर कर दूँ, उसके बाद आई विल टेक योर क्वेश्चन डेफिनेटली। दूसरा पॉइंट ये था कि जो आप कह रहे थे ना कि लीडर बना दिया जाता है वो जो उसकी टीम होती है, नॉट एग्जैक्टली द टीम बट देयर आर पीपल जो कि मेंटोर्स होते हैं, ट्रेनर्स होते हैं, और जो खुद बहुत बड़े इन्फ्लुएंसर होते हैं इन राइट टर्म्स, नॉट द डिजिटल इन्फ्लुएंसर्स, इन राइट टर्म्स दे आर इन्फ्लुएंसर। और वहाँ एक टर्म टॉस की जाती है किंग मेकर्स, तो देर आर पीपल हु आर किंग एंड देर आर पीपल हु आर किंग मेकर्स। तो ये एक पूरे का पूरा तबका पाया जाता है जो ये जानता है कि हीरोज कैसे बनाते हैं, किंग कैसे बनता है, और ये उसकी ट्रेनिंग पे, उसकी ट्यूनिंग पे, उसकी ग्रूमिंग पे, उसकी हर चीज़ पे काम करते हैं। और जब तक वो उस सीट के काबिल नहीं हो जाता, ये उसके साथ एज मेंटोर, एज ट्रेनर, एसोसिएट रहते हैं। तो ये किंग मेकर वाला तबका बिल्कुल पाया जाता है, और हमारे यहाँ तो वो तबका जिस नाम से मशहूर है वो नाम मैं पहले यूज़ कर चुका हूँ, ठीक है। तो वो एक तबका है, वो किंग बनाता है, राइट। अच्छा, वो खुद किंग क्यों नहीं बनते? अब ये भी बड़ा मज़े का सवाल है अगर आप में सुप्रीला से करें, तो वो खुद लीड क्यों नहीं कर लेते? अगर वो इतने सयाने हैं तो वो खुद लीड क्यों नहीं कर लेते? तो वो खुद लीड इसलिए नहीं करते कि उनके अंदर कुछ बेसिक ट्रेड्स मिसिंग होते हैं। लाइक वो एक पूरा ग्रुप बन के वो जब झुंड में आते हैं ना, तो मे बी देन वो आपको 120% ऑफर कर सकते हैं, लेकिन एज एन इंडिविजुअल जब आप उनके स्कोर्स मेजर करेंगे तो वो शायद 60 भी नहीं होते उनमें से किसी एक के पास। आवाम उनको लाइक नहीं करती, आवाम उनके साथ कनेक्टेड फील नहीं करती। यहाँ आप इसकी एग्जांपल इससे भी ले सकते हैं कि वंस अगेन थोड़ी रिलीजियस एग्जांपल है कि जब इंसानों को अल्लाह ताला ये चाहता था कि इंसानों को गाइड किया जाए, तो अल्लाह ताला ने नबी महबूस फरमाए, डिफरेंट प्रॉफिट्स आए ऑन दिस प्लानट और उन्होंने लोगों को गाइड किया। तो अगर ऑलमाइटी चाहे तो क्या ऑलमाइटी सिर्फ बुक्स के जरिए, जो हमारी इल्हामी किताबें हैं, क्या वो सिर्फ उनके जरिए नहीं हमें गाइड कर सकता था? वो तो अला कुल्ली शाइन के दही है, वो तो कुछ भी कर सकता है, वो सिर्फ बुक्स के जरिए भी हमें गाइड कर सकता था और हम गाइड हो जाते। लेकिन उसने प्रॉफिट्स ही क्यों भेजे? और उसने ना सिर्फ प्रॉफिट भेजे बल्कि प्रॉफिट्स भेज के उसने अपनी उस जो डिवाइन बुक्स हैं उसमें ये लिखा कि मैंने तुम में से लोगों को भेजा ताकि तुम चीज़ों को समझ सको, रिलेट कर सको। तो होता क्या है? होता ये है कि जब आप ये देखते हो, रिलेट करते हो एक बंदे के साथ कि हाँ यार ये भी हमारे जैसा ही है, इसके मसले मसाइल भी हमारे जैसे ही हैं, इसकी अपॉर्चुनिटीज़ भी हमारे जैसी हैं, इसको भी वैसे ही थ्रेट्स मिलते हैं जैसे हमें थ्रेट्स मिलते हैं, तो आप उस बंदे के साथ ज़्यादा कनेक्टेड फील करते हो। तो वो लोग जो किंग मेकर होते हैं वो खुद किंग हामिद भाई, योर वॉइस इज नॉट क्लियर टू अस। मेरे ख्याल से आपका कोई इंटरनेट प्रॉब्लम है, यू कैन प्लीज चेक दैट।
आपका माइक ऑफ है हमें भाई, इफ यू कैन स्विच ऑन योर माइक एंड अगेन अगर आप ट्राई कर लें. मुझे लगता है उनका नेट ही ऑफ हो गया. यस, मैं उनसे कॉल कर रहा हूँ. मीनवाइल अगर आप लोगों की कुछ सजेशन है कि हम इसको नेक्स्ट फॉरवर्ड किस तरह से लेके जा सकते हैं तो प्लीज आप लोग वन बाय वन बता दें ताकि अगर आपको किसी चीज के अंदर कोई इशू है या आपका कोई डाउट क्लियर नहीं हुआ, सो यू कैन ऑलवेज आस्क. राइट साथ, आई जस्ट जॉइन फ्रॉम मोबाइल, एम आई ऑडिबल हियर? यस यू आर ऑडिबल. ओके, सो आई जस्ट जॉइन फ्रॉम मोबाइल और ये जो लैपटॉप से मैंने ज्वाइन किया हुआ था शायद ये सही वर्क नहीं कर रहा. So at least I guess we can continue, right? Yes, we can. Okay. So abhi main fir sirf audio pe hi hoon, video ki wajah se I guess problem aa raha hai. To hum main maqsad to baat samajhna hai, to fir hum audio ke sath continue kar lete hain, right? Right. Meanwhile aap agar aap try kar sakte hain for the video, so it will be really good for most okay, of the students. Okay, let me do. Right. Thank you so much. ओके, तो मैं बेसिकली क्वेश्चन लेना चाह रहा था. एक पार्टिसिपेंट ने क्वेश्चन के लिए हैंड रेज किया था, तो इफ यू कैन आस्क प्लीज मैं उसको आंसर करना चाहूंगा यहाँ पे. अच्छा, मैं ही था सर जी. बिल्कुल, आपकी बात जैसे थी कि हम लोग लीडर्स वाली या दूसरे इन्फ्लुएंसर वाली, तो हमारे यहाँ जो मसला एक आता है बहुत कॉमन है. हम लोग जैसे अब आप हैं या साथ भाई हैं या और कोई है, हम लोग जो है आपकी मतलब लाइफ स्टाइल को देखते हैं. हम लोग ये देखते हैं कि ओहो इसके पास सिविक है, और इसने लैंड क्रूजर ली, इसने आईफोन लिया, इसने ये लिया. हम ये नहीं देखते कि ऐसा कितनी बार हुआ होगा कि आप जो है रात को बहुत सी रातें आप सोए नहीं होंगे, बहुत सी रातें आपने अपनी फैमिली को नहीं दिया होगा टाइम, आपने खाना सही तरीके से नहीं खाया होगा, आपने अपने लाइफ के बहुत से गोल्स छोड़ दिए होंगे सिर्फ इसी मिशन पे, नहीं यार मैंने ये बनना है. तो दैट्स द क्वालिटी ऑफ द लीडर. ये सब दुनिया में भी होता है, मगर हमारे मुल्क में एक बदकिस्मती हमारे साथ यही चल रही होती है कि हम जो है बस ये लाइफस्टाइल देख रहे होते हैं. यार आईफोन लेना है, यार सिविक लेनी है, भाई उसके पीछे मेहनत कितनी करनी है, हम ये नहीं देखते. हम अमूमन एक तस्वीर बहुत अच्छी सामने आई थी कि एक शेर जो है ताज पहन के बैठा हुआ था एक जगह पे, तो उसके पीठ पे दिखाया था, एक तो फ्रंट साइड दिखाया, एक बैक साइड पे दिखाया, बहुत ज्यादा चाकू घुसे हुए थे. तो उस दिन अंदाजा हुआ कि उस शेर ने कितनी जगह पे दूसरे शेरों से लड़ा होगा, बचपन में कितने गीदड़ के झुंड से लड़ा होगा ये, और कितने जंगली जानवरों से लड़ के आज वहां बैठा होगा. अब हमारे यहाँ यही प्रॉब्लम होती है कि नहीं यार गाड़ी मिल जाए, वो मिल जाए, रिश्ता अच्छा हो जाएगा, लड़की अच्छी मिल जाएगी, घर अच्छा ले लेंगे, लाइफ सेट. जो अमूमन सॉरी टू से हम हमारे घर वाले हमें बोल रहे होते हैं कि बेटा तुमने ये करना है, मगर वो ये नहीं कह रहे होते कि बेटा तुमने अपना गोल सेट करना है, अपने आप को बनाना है. तुम बनोगे तुम्हारे पीछे लोग आएंगे, तुम नहीं बनोगे तुम भेड़ बकरियों की तरह चलते जाओगे जैसे झुंड में सब चलते हैं. बस दैट्स इट. चलिए हसन, मैं आपकी बात को सेकंड कर रहा हूं. यू आर एब्सोल्युटली राइट. आई विल जस्ट ऐड फ्यू थिंग्स. बहुत ही दिल के करीब वाली बातें कर दिया हमें भाई, व्हिच इज वेरी क्लोजली रिलेटेड टू यू एंड मी एज वेल, कि जो हमने जिस रात जागने वाली बात थी, सो इट इज वेरी क्लियर कि ये बहुत से लोगों के साथ होता है. अगर मेरी ओपिनियन है तो ये सारे जो फाउंडर्स हैं, सारे जो स्टार्टअप फाउंडर्स हैं, ये सारे ही करके गुजरे होते हैं जहां पर वो आज है. सो यस आई एम बाय कंटिन्यू. यस, तो इसमें आई एब्सोल्युटली एग्री विद दैट थिंग. इसमें एक दो चीज़ें मैं ऐड करना चाहूँगा. एक तो हमारे जो एंटरप्रेन्योरल इकोसिस्टम है, इसके बड़े सीनियर प्लेयर हैं सलीम गौरी साहब, हु इज़ सीईओ नेटसॉल टेक्नोलॉजीज. तो उनकी बहुत खूबसूरत और डिटेल्ड पोस्ट है इस टॉपिक पे. तो अगर आपको कभी टाइम मिले आप उनकी टाइमलाइन पे जाइएगा फेसबुक पे, वहां पे आपको बहुत डिटेल से ये सारी बातों का जवाब मिल जाएगा. मैं मुख्तसर बता देता हूँ. मुख्तसर वो यही कहते हैं कि लीडर्स और एग्जेक्टिव्स ये दो अलग अलग चीजें हैं. अगर तो आपको लैविश लाइफस्टाइल चाहिए ना, तो चुप करके 9 to 5 जॉब करें, थोड़े सालों बाद आप मेहरान लेने के काबिल हो जाएंगे, उसके थोड़े सालों बाद आप कल्टस लेने के काबिल हो जाएंगे, और उसके थोड़े सालों बाद आप शायद सिविक लेने के काबिल भी
हो ही जाएंगे. लेकिन अगर आपको लीडर बनना है ना, तो वो एक अलग तरह का जर्नी है, वो बहुत रफ जर्नी है. और उसके बाद मोस्टली क्या होता है, कुदरत का ना एक कानून है, कुदरत किसी की मेहनत जाया नहीं होने देती. तो आपने चूंकि बहुत मेहनत की है, बहुत रगड़ा खाया है, तो बाद में होता यह है कि एज अ बाय प्रोडक्ट, नॉट एज अ प्राइमरी प्रोडक्ट, एज अ बाय प्रोडक्ट आपको ये सब चीजें भी मिल जाती हैं. लेकिन मैंने आज तक कोई ऐसा लीडर नहीं देखा कि जिसने अपना जर्नी सिर्फ इसलिए शुरू किया हो कि उसको सिविक चाहिए. क्यों साथ एग्री कर रहे हैं इस बात से? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. लाइक हम जर्नी इसलिए नहीं स्टार्ट करते कि हमें सिविक चाहिए, जर्नी हम किसी और काम के लिए स्टार्ट करते हैं. वो एक विजन होता है, एक मिशन होता है, उसके लिए करते हैं. एज अ बाय प्रोडक्ट लोग जब ऐड होते हैं, लोग फॉलो करते हैं, आपकी पीआर बिल्ड होती है. क्योंकि एक बड़ी खूबसूरत सेइंग है कि व्हाट्स द इजीएस्ट वे टू बिकम अ बिलियनियर, कि आप अपने नीचे कुछ मिलियनियर्स की फौज रेडी कर लें, तो फिर आप ऑटोमेटिकली बिलियनियर बन जाएंगे. वो चूंकि आपके अंदर लीडरशिप ट्रेड्स होते हैं, आप लोगों को एंगेज करना जानते हैं, आप लोगों को रिटेन करना जानते हैं. ये आप लोगों ने ना आज का जो टेक अवे लेके जाना है इस सेशन से, चूंकि टाइम भी कम है, आपने ये लेके जाना है कि लीडर जो डिजिटल एरा की लीडरशिप और पुराने एरा की लीडरशिप में जो मेन फर्क है ना, वो ये है कि पुराने लीडर्स भी लोगों को इंगेज करते थे, नए ये जो डिजिटल लीडर्स हैं ये भी इंगेज करते हैं. लेकिन फर्क क्या आ गया है कि जो ओरिजिनल जो सही जरा कह लें कि जापानी मॉडल वाले लीडर थे ना, जरा जिनकी बैटरी टाइमिंग अच्छी थी, जो चाइना का माल नहीं था, तो वो ना सिर्फ इंगेज करते थे बल्कि वो रिटेन भी करते थे. अभी आजकल ये जो एक ब्राइनर जनरेशन आ गई है, ये इंगेज तो कर लेती है लेकिन ये रिटेन नहीं कर पाती. हर 3 महीने बाद टीम छोड़ के चली जाती है. क्यों? क्योंकि इनको रिटेन करना आता ही नहीं है, इन्होंने कभी सीखा ही नहीं है, कभी किसी के साथ सीधे मुंह बात ही नहीं की, इनके अंदर बहुत ज्यादा मैं पाई जाती है. तो लीडर्स खुददार होते हैं, अनाप्रस्त नहीं होते. ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, उदारी चाहिए, अना नहीं चाहिए. क्योंकि अगर आप अना में पड़ गए तो फिर तो आप अपने अलावा किसी को बंदा ही नहीं समझेंगे. आपने कहना बस मैं ही दुनिया में सबसे बेहतरीन हूँ, बाकी तो कोई बंदा ही नहीं है. तो अगर आप इस एटीट्यूड के साथ चलेंगे तो आपकी जो अपनी इमीडिएट टीम है, कुछ स्टूडेंट्स कंप्यूटर साइंस के बैकग्राउंड से हैं या नहीं भी हैं, मैं वैसे समझा देता हूँ. हम लोग जब बचपन में पेंटिंग बनाते थे ना, ड्राइंग बनाते थे, तो हम अंगूरों का गुच्छा बनाते थे लाजमी. सबसे आसान काम और सबसे अच्छा काम हमें लगता था अंगूरों का गुच्छा बनाना. तो वो हम कैसे बनाते थे कि जनाब नीचे हम एक अंगूर बनाते थे, उसके ऊपर साइडों पे 2 अंगूर बनाते थे, उसके ऊपर 4, उसके ऊपर 8, उसके ऊपर 16, और एक वो ऊपर एक डंडी सी बना देते थे, और ले जी ये हमारा अंगूरों का गुच्छा तैयार हो गया. कंप्यूटर साइंस में इसी चीज को हम बाइनरी ट्री कहते हैं. तो यू स्टार्ट विद अ सिंगल पेरेंट नोड, उसके फिर 2 चाइल्ड होते हैं, फिर उसके आगे चाइल्ड होते हैं, उसके चाइल्ड होते हैं, और ये चलता रहता है. तो जितनी भी आपकी कंप्यूटर सर्चिंग और ये सारा कुछ होता है, इसके पीछे बाइनरी ट्री का बहुत बड़ा हाथ है. तो लीडरशिप इज द सेम केस, कि अगर तो आपके अंदर अना है, तो वो जो आप एक हैं, आपने ऑब्वियसली आगे 2 से कनेक्ट करना है इन ऑर्डर टू बिकम अ लीडर. आप उन 2 से भी कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, तो जब आप उन 2 से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे तो बन गया आपका ट्री. बात समझ रहे हैं कि आपने पहले स्टेप पे ही फटा डाल लिया. वही तो 2 लोग हैं जिन्होंने आगे पूरा का पूरा आपका ट्री लेके चलना है. तो यहाँ मुझे वो हमजा की बात भी याद आ रही है. हमजा ने जब कहा ना कि आपकी टीम आपको लीडर बनाती है, हमजा यू आर एब्सोल्युटली राइट. लेकिन मैं थोड़ा सा उसमें आपको क्लियर ये करना चाह रहा था स्टेटिस्टिकली, कि टीम से मुराद ये नहीं होता कि वो पूरे का पूरा हजूम ही मिलकर आपको लीडर बना रहा होता. नो, द की पीपल हु आर एक्चुअली द किंग मेकर्स, और वो बैकफुट पॉइंट पे किसी वजह से होते हैं. उन्हें पता होता है कि आपको फ्रंट पे रख के वो ज्यादा बेटर प्ले कर सकते हैं. इसकी मैं 2 एग्जाम्पल्स आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, एक तो जो मेरी अपनी कहानी है और एक जरा इस्लामिक एग्जांपल है. मैं इस्लामिक एग्जांपल्स काफ़ी यूज़ करता हूँ, चूँकि करनी भी चाहिए, बिकॉज एक हम पाकिस्तान में रहते हैं और हम मुसलमान हैं, तो हमें इस्तफादा हासिल करना चाहिए उन चीज़ों से. तो ज़रा सोचिए कि गज़वाए उहद में जब वो एक जंग का समा था, तो उस जंग के जो लीडर थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने कुछ सहाबा को ये फरमाया था कि आपने दर्रे पर रहना है और वहाँ से दुश्मन जो हमला करेगा आपने उसका दिफा करना है, आपने अपनी जगह चेंज नहीं करनी. अब आप कभी हिस्ट्री उठा के देखें तो आपको बहुत बड़े बड़े नाम मिलेंगे जो कि दर्रे पे फाइज थे, जो कि अगर मैदान जंग में आते तो बहुत अच्छा लीड भी कर सकते थे, यानी कि उनके अंदर सारी की सारी लीडरशिप ट्रेट्स पाई जाती थी. लेकिन उनको वहां अपॉइंट किया गया और वो बड़े विलिंगली गए भी वहां, क्योंकि उन्हें पता था कि देयर इज समवन हु कैन लीड बेटर ऑन द फील्ड.
तो जो लीडर है उसके पीछे जो कोई दो लोग खड़े होते हैं, जरूरी नहीं है कि वो लीडर नहीं बन सकते, उनके अंदर भी वो ट्रेड्स पाए जा सकते हैं, लेकिन दे डू डिसाइड दिस थिंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ यू नो ऑल द ऑर्गेनाइजेशन ऑल द वीएन थिंग. तो एक बंदे को फ्रंट पे कर देते हैं, वो लीडर डिक्लेयर्ड लीडर हो जाता है और उसके साथ वो एसोसिएट होके वो काम करते हैं और वो सारा का सारा काम बहुत अच्छे से हो जाता है. उसकी पर्सनल जो मेरी एग्जाम्पल है, हमारे केस में हमारा जो स्टार्टअप है वो स्टार्टेड विद अ टीम ऑफ सिक्स, जिसमें से चार लोग जो हैं वो डायरेक्टर थे. अभी अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव ग्रोन टू अ बिग टीम. तो वो जो चार लोग हैं जो कि डायरेक्टर्स हैं, जो कि शेयर होल्डर हैं या आप कह लें को फाउंडर्स हैं हमारी कंपनी के, उनमें मैं सबसे छोटा हूँ एंड आई एम द फाउंडर एंड सीईओ ऑफ द कंपनी. तो इसका क्या मतलब है कि जी वो जो बाकी एक साहब 42 साल के हैं या एक साहब जो 31 साल के हैं, एक साहब जो 30 साल के हैं, मैं उनसे बहुत ज़्यादा सयाना हूँ? नहीं, वो मेरे से ज़्यादा सयाने हैं. बट वाई आई एम द लीडर? बिकॉज दे नो दिस फैक्टर कि मुझे फ्रंट पे रख के मेरी लीडरशिप में काम करके ऑर्गेनाइजेशन ज़्यादा ग्रो कर सकती है. तो दे आर डूइंग इट फॉर द बेटरमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. पर आपको ये फैक्ट ना सिर्फ समझना है बल्कि इसको रिस्पेक्ट भी करना है कि ऐसा ना हो कि जिंदगी में आपको भी कोई लीडरशिप पोजिशन ऑफर करे और आप बड़े आराम से लीडर बन सकते हो, लेकिन आप वहाँ पर अपनी अना में आके उन्हीं लोगों से बिगाड़ के बैठ जाए. ठीक है जी, तो ये बात आपने जरा समझनी है. और डिजिटल एरा में रिटेन जरूर रखना है. आपने अगर यूट्यूब चैनल वगैरह पे स्टैटिस्टिक्स देखे हों तो अमूमन ये होता है कि जी आज हमारे ना 1000 सब्सक्राइबर नए आ गए, आज 500 सब्सक्राइबर नए आ गए, आज 100 सब्सक्राइबर नए आ गए, लेकिन महीने के एंड पे जब हम बैठ के टोटल नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स काउंट करते हैं तो वो 30,000 नहीं होते. अब ये क्या साइंस है? अगर डे वन पे 1000 आ गया था तो लॉजिक तो ये कहती है कि महीने के एंड पे 30,000 सब्सक्राइबर होना चाहिए था. मैथमेटिक्स तो यही कहता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है रियलिटी में. उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि वो बंदा जो आके सब्सक्राइब कर लेता है, आप उसको रिटेन नहीं रख पाते. थोड़े अरसे बाद वो इंटरेस्ट लूज कर देता है और वो अनसब्सक्राइब करके चला जाता है. तो डिजिटल एरा की जो लीडरशिप है, जिसको हम एंटरप्रेन्योरशिप के साथ भी लिंक कर रहे हैं, उसमें आपने रिटेंशन रेट पे बहुत ज़्यादा काम करना है. बिकॉज जब आप लोगों ने अपने स्टार्टअप्स लॉन्च करने हैं तो रिटेंशन रेट के साथ जो टेक्निकल टर्म एसोसिएटेड है, दैट इज रिकरिंग कस्टमर. तो किसी भी स्टार्टअप का जो सबसे बड़ा एसेट होता है वो उसका रिकरिंग कस्टमर होता है, ट्रस्टेड क्लाइंट जिसे हम कहते हैं. तो वो क्लाइंट जिसपे आपको भी ट्रस्ट है और जिसको आप पे भी ट्रस्ट है, इट्स अ टू वे ट्रस्ट. तो वो आपको कहाँ से मिलेगा? जब आपने एक डिजिटल एरा की लीडरशिप को समझा होगा कि डिजिटल एरा की लीडरशिप का सबसे बड़ा मसला क्या है, रिटेंशन रेट. तो आपने अपना रिटेंशन रेट मेंटेन रखना है. अच्छा जी, उसके अलावा आपने डिजिटल स्पेसेस को समझना है. अब जैसे फॉर एग्जांपल एक सियासी लीडर है, तो सियासी लीडर की जगह है जलसों में, सियासी लीडर की जगह है पार्लियामेंट में, ऐसे ही है. सियासी लीडर अगर लोगों वो ये समझेगा कि मैं ना लोगों की फौत होने पर जाना शुरू कर देता हूँ, मैं लोगों की शादियों में जाना शुरू कर देता हूँ जिससे मैं बहुत मशहूर हो जाऊँगा, दिस इज नॉट गोना वर्क. लेकिन एक बंदा सोशल लीडर है, पॉलिटिकल लीडर नहीं है, सोशल लीडर है, वो शादियों में जाने से उसका ज़्यादा अच्छा काम चलेगा क्योंकि वो सोशली कनेक्ट करना चाह रहा है लोगों के साथ. सिमिलरली आप लोग मोस्टली टेक्निकल डोमेन के लीडर्स बनने वाले हैं इंशाल्लाह, तो आपने टेक्निकली कनेक्ट करना है लोगों से. आपने लीडरशिप के वो वाले मजमून पढ़ के नहीं जज्बाती हो जाना कि जी लीडर वो होता है जो सबकी शादियों में जाता है, या लीडर वो होता है जो सबके जनाजों में जाता है, या लीडर वो होता है जो मोहल्ले की सड़कें पक्की कराता है. वो पॉलिटिकल लीडर होता है भाई, आपने अपनी डोमेन में रहना है. पर आपकी डोमेन क्या कहती है कि चूंकि आप डिजिटल स्पेस के लीडर हैं तो आपने डिजिटल स्पेस में अपनी प्रेजेंस मेक श्योर करनी है. आपके पास जो है आपने उसमें से कंट्रीब्यूट करना है. जैसे इस्लाम में ज़कात का एक कॉन्सेप्ट है कि जब आपके पास एक सर्टन अमाउंट ऑफ मनी होती है और फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम होती है, एक साल तक होती है, फिर उस पर ज़कात वाजिब हो जाती है. और ज़कात क्या होती है कि आपने उसका 2.5% देना होता है. तो इसी तरह से ये जो लीडरशिप की चीज़ें हैं, यहाँ पर भी वक्त की, इल्म की, हुनर की भी ज़कात होती है कि मुझे पता है अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुछ ठीक ठाक कर लिया है अपनी लाइफ में, तो मैं अब साहिब निसाब हो गया हूँ, मेरे पे अब ज़कात वाजिब हो गई है. तो मेरे टैलेंट की, मेरे हुनर की ज़कात क्या है कि मैं अब अपने वक्त का 2.5% वक्त निकाल के जो यंग लोग हैं, जो मेरे से अभी थोड़े यंग हैं, जो अपने जर्नी में अभी मेरे से एक स्टेप पीछे हैं, मैं उनको गाइड करूँ. तो बेसिकली ये मेरे वक्त की, मेरे टैलेंट की, मेरे हुनर की ज़कात है. और इससे फ़ायदा हो रहा है, इससे बड़े सारे नए लीडर इमर्ज
हो रहे हैं, तो सिमिलरली आप लोगों ने क्या करना है, पहले तो आपने वर्किंग करनी है कि आपने अपने आप को साहिब निसाब करना है, आपके पास इतना कंटेंट हो कि आप आराम से बात कर सकें, आप किसी को गाइड कर सकें। फिर जब आप इतने काबिल हो जाएं तो फिर आपने कंजूसी से काम नहीं लेना, फिर आपने अपने वक्त में से वक्त निकाल के लोगों को गाइड करना है। ठीक है जी, तो टाइम हमारे पास शॉर्ट है, मैं यहाँ पे कंक्लूड करूंगा अपनी बात, और हमजा का हैंड अभी भी रेज है, हमजा अगर गलती से रेज है तो डाउन कर लें, और अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें। सर एक क्वेश्चन है मेरा, मेरा यहाँ पे जब आपने वो खुदपरस्ती और अनापरस्ती वाली बात की ना, मेरे जहन में एक बात थी जो मैंने उसी वक्त देख ली कि लीडर को इन दोनों में से क्या बातें जेब देती हैं, कि आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरी डिसीजन और अ थिंग, या वो हम सुनते आ रहे हैं लड़के बड़े होते माई लाइफ माई रोल्स और मी एंड माई सेल्फ। लेकिन जब मैं जिना के कोर्ट को देखता हूँ बहुत ज्यादा, तो वो ये कहते हैं कि आप थिंक 100 टाइम्स बिफोर यू टेकिंग अ डिसीजन, और फिर वो दोबारा ये कहते हैं, अगर उनको आप देखें तो वो ये कहते हैं कि आई डोंट बिलीव इन मेकिंग राइट डिसीजंस, आई मेक अ डिसीजन एंड मैं उसको सही करता हूँ, आई टेक अ डिसीजन एंड मेक इट राइट। तो इसमें से अब मुझे ना ये दोनों जो बातें हैं ये मुझे तंग कर रही है इस बात से कि एक लीडर को आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग कहना चाहिए या फिर कहना चाहिए माई लाइफ माई रूल्स, अगर फॉलो करोगे तो सही है वरना कोई मसला नहीं। सही हो गया, चलें जी। वंस अगेन ये बड़ा खूबसूरत क्वेश्चन है, और आपने जो पहला कोट कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के नाम लगाया, वो मेरे ख्याल से उनका कोट नहीं है, वो आपने गलती से कहीं से पढ़ लिया है, वो कायदे आजम का कोट नहीं है। और जो आपने सेकंड कोट बताया है कि आई टेक अ डिसीजन एंड देन आई मेक इट राइट, कि एब्सोल्युटली मिस्टर जिन्ना का ही कोट है। तो मिस्टर जिन्ना इज मोर लाइक दैट स्कूल ऑफ थॉट, के जहाँ वो इस चीज पे बिलीव करते हैं कि आई एम रिस्पॉन्सिबल फॉर थिंग्स। ठीक है, ये जो माय लाइफ माय रूल वाली चीज है ना, ये लीडरशिप में नहीं आती, ये आती है शोबदाबाजी, ऐसे ही बस जरा ड्रामे करने हैं, जरा एटीट्यूड दिखाना है, टिकटॉक सॉर्ट ऑफ स्टाइल ना, कि मतलब है कुछ नहीं है, सिर्फ शो ऑफ करना है, तो वो उधर आता है, उसका लीडरशिप से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। लीडर्स बड़े हम्बल होते हैं, बड़े कंप्रोमाइजिंग होते हैं, समटाइम पे टर्न भी लेना पड़ता है, समटाइम पे यू टर्न भी लेना पड़ता है। मैं किसी पर्टिकुलर बंदे को टारगेट नहीं कर रहा यू टर्न कह के, लेकिन करना पड़ता है, क्यों, क्योंकि आपने सबको साथ लेके चलना होता है। यहाँ वैसे टाइम थोड़ा ज्यादा हो जाएगा, मैं मुख्तसर लाइक तेज तेज बता देता हूँ। आप जितने भी पैगंबर गुजरे हैं उनको अगर आप देखें ना कि वो किन शोबों में थे, तो वो तीन शोबों में थे, या तो वो भेड़ बकरियां चलाते थे, या वो पढ़ाते थे, या वो तिजारत करते थे, ये तीन काम करते थे। तो वो जो भेड़ बकरियां चलाने वाला काम है ना, वो बेसिकली आपको सिखाता है कि नेशन कैसे बिल्ड करनी है। भेड़ बकरियां कभी जिंदगी में आपको मौका मिला चरा के देखना, एक उधर को निकल जाती है, एक उधर को निकल जाती है, बंदे को समझ नहीं आती करना क्या है, बड़ा मुश्किल काम है भेड़ बकरियां चराना। तो वो उन सबको साथ लेके कैसे चलना है, तो एक जो गलाबान है वो ये नहीं कर सकता कि चूंकि अगर उसके पास 40 फॉर एग्जाम्पल गॉड्स हैं, तो वो ये नहीं कह सकता कि जी चलो 39 तो मेरे साथ है ना, कोई बात नहीं, वो एक रह भी गई तो कोई नहीं, बीइंग अ लीडर वो उसको भी नहीं छोड़ सकता। ठीक है जी, या वो ये भी नहीं कह सकता कि चलो जी ठीक है सारे तेज तेज चल रहे हैं, कोई दो चार लोग आहिस्ता आहिस्ता भी चल रहे हैं तो कोई बात नहीं, वो बाद में आ जाएंगे। ही इज रिस्पॉन्सिबल टू टेक एवरी वन अलॉन्ग। ठीक है, तो वो अगर उसका ये वाला एटीट्यूड हो जाएगा माई लाइफ माई रूल वाला, तो ये फिल्मी हद तक डायलॉग बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। वेन आई स्टार्टेड माई एंटरप्रेन्योरियल जर्नी, तो ऑब्वियसली यंग एज में, जैसे भी आप लोग जिस एज में हैं उस एज में मैंने भी अपना एंटरप्रेन्योरियल जर्नी स्टार्ट किया था, तो दैट टाइम वो फिल्मी बुखार हमारे दिमाग पे भी काफी ज्यादा चढ़ा हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ बंदा मैच्योर होता है, उतर जाता है। तो उन दिनों एक गाने के लिरिक्स थे बड़े मजे के, वो ये था कि डू इट माई वे नहीं ते हाई वे। तो हम भी बड़े इंप्रेस थे इस डायलॉग से कि या तो मेरे तरीके से काम करो, नहीं तो बेटा वो हाईवे या निकल जाओ चुप करके। बट दैट्स नॉट द वे टू लीड। आपको बड़े हम्बल रहना पड़ता है, बड़े पोलाइट रहना पड़ता है, और अपने अखलाक से लोगों को अपने साथ लेके चलना पड़ता है। तो अब चूंकि टाइम कम है, मैं इस पर ज्यादा भी बात नहीं करूंगा। मीनवाइल निशा ने भी हैंड रेज किया है। निशा, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन, प्लीज गो अहेड। सर क्वेश्चन नहीं था, मैं वो भाई ने कोट बोली थी ना उसके बारे में कह रही थी कि वो कोटेशन पूरी ऐसी थी कि थिंक 100 टाइम्स बिफोर यू टेक अ डिसीजन, बट वंस यू टेक अ डिसीजन स्टैंड बाय इट लाइक अ मैन। मतलब सर कि आप पहले 100 टाइम्स उसके बारे में, उसके बाद उसकी रिस्पांसिबिलिटी भी लेनी है। जी ठीक हो गया। तो मैं यही बता रहा था कि मिस्टर जिना वाज मोर ऑफ
मोर लाइक ऑफ दिस सॉर्ट ऑफ पर्सन. वो कोई सिर्फ एटीट्यूड गाए नहीं थे, उनको एटीट्यूड सूट करता था. एक बड़ी इररिलेवेंट सी एग्जांपल है वैसे, लेकिन आपको बात समझ आ जाएगी. एक इंडियन मूवी आई थी ओ माय गॉड, उसमें एक डायलॉग था, वो ये कहता है कि मैं चमत्कार करता हूँ, मैं इसलिए कृष्णा नहीं हूँ, मैं गॉड, कृष्णा उनका गॉड है जो हिंदूज हैं. वो कहता है मैं चमत्कार करता हूँ, मैं इसलिए कृष्णा नहीं हूँ, मैं कृष्णा हूँ, मैं इसलिए चमत्कार करता हूँ. तो अगर आप इस बात को कायद पे लगाएं तो कायद में एटीट्यूड था, वो इसलिए कायद नहीं थे, वो कायद थे इसलिए उनमें एटीट्यूड था. ठीक है जी, ये बात समझ आती है आपको? ठीक है जी. मीन वाइल बराक अहमद ने भी हैंड रेज किया हुआ है जी, आप पूछे क्वेश्चन. आपकी आवाज नहीं आ रही. अभी भी नहीं आ रही. आप लिख के पूछ सकते हैं, आप चैट में लिख के पूछ सकते हैं. मीन वाइल अगर किसी और का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लें, और अब हमें सेशन कंक्लूड भी करना है. तो साद योर कॉल. राइट, वी आर वेटिंग फॉर बराक के वो अपना क्वेश्चन क्लियर कर लें, आफ्टर देन हम लोग चले जाएंगे फॉर द एंडिंग. आई वांट एवरीवन कि वो अपने कैमरास ओपन कर लें सो वी कैन टेक अ पिक्चर, वर्चुअल पिक्चर इन द डिजिटल एरा. सो वो हम एक वर्चुअल पिक्चर ले लें, तो ताकि अभी हामिद भाई हमारे साथ एक और सेशन भी करेंगे व्हिच इज अलाइंड ऑन थर्सडे इंशाल्लाह. सो वो सेशन भी हमारा हो रहा होगा, सो डोंट वरी अगर आपके कोई क्वेश्चन रह गए हैं, सो यू कैन डेफिनेटली आस्क हिम. मीनवाइल बराक का क्वेश्चन हमें रिसीव हो गया. माय क्वेश्चन इज दैट सिंस वी टॉक अबाउट वेयरिंग सर्कमस्टेंसेस एंड चैलेंजेस हाउ. मुझे ओके, क्वेश्चन अभी इनकम्प्लीट है बट आई गेस कंप्लीट है कि नहीं. यस, I got the gist of it. मैं आंसर कर देता हूँ इस चीज को कि चीजें बहुत रैपिडली चेंज हो रही हैं, राइट? तो डिजिटल एरा की ब्यूटी भी यही है और डिजिटल एरा का मसला भी सबसे बड़ा यही है कि रोज चीजें चेंज हो जाती हैं. तो कन्वेंशनल लीडरशिप में क्या होता था, या कन्वेंशनल एक एग्जेक्टिव जो होते थे सी लेवल के, उनकी जिंदगी काफी आसान होती थी क्योंकि उन्हें पता होता था कि एक डे टू डे स्पेसिफिक सॉर्ट ऑफ स्केड्यूल है, वो फॉलो करना है. सुबह जाना है, चाय पीनी है, साइन करने हैं, दो लोगों को चाय पिलानी है, दो लोगों से बात करनी है, और फिर एक मीटिंग करनी है, फिर एक साइन करने हैं, फिर एक मीटिंग करनी है, और फिर घर आ जाना है ब्रीफ केस पकड़ के. तो टिपिकल जो शुरू में एक स्किल सेट था चीज़ों का, वो ये वाला था. लेकिन डिजिटल एरा में चीज़ें चेंज हो गई हैं और अब आपको साथ साथ अडॉप्ट डेफिनेटली करना पड़ता है. अगर आप अडॉप्ट नहीं करेंगे अगले दिन चीज़ चेंज हो जाती है. अभी रिसेंटली टेक्नोलॉजी से जो लोग हैं, आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की होगी कि जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 चल रहा है, तो इसी तरह से वेब जो है, वेब जहां बनाते हैं, उसका भी वर्जन 3.0 लॉन्च हो चुका है. और जो वेब 2.0 था वो सिंपल चीजों पे बेस करता था कि लैम्प स्टैक था, मन स्टैक था, मेवन स्टैक था. लेकिन जो वेब 3.0 है वो टोटली बात कर रहा है ब्लॉकचेन, डिसेंट्रलाइज्ड डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग, इस तरह की चीजों पर बात हो रही है. तो अगर आप अडॉप्ट नहीं करेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे. क्यों? क्योंकि अगर आपने लीड करना है तो आपको अपने सारे फॉलोअर्स से दो लव्ज ज्यादा आने चाहिए. अगर आपको खुद को ही नहीं आता तो आप लीड कैसे करेंगे, तो मसला पड़ जाएगा. तो एटलीस्ट आपको जिस भी स्टैक में आपकी कंपनी काम कर रही है, जैसे वेब की मैंने एग्जांपल दी है, तो कहानी बदल जाती है बहुत जल्दी. आपको अडॉप्ट करना पड़ेगा. डिजिटल एरा की लीडरशिप इज ऑल अबाउट बीइंग एजाइल. ये एजाइल का वर्ड आपने याद रखना है, हैशटैग एजाइल. एजाइल इस चीज को कहते हैं जो बड़ा फुर्तीला होता है और जो वक्त के साथ अपने आप को अडॉप्ट कर लेता है, एडजस्ट कर लेता है. क्योंकि नेचर का कानून ये है कि सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट होता है. और फिटेस्ट की डेफिनेशन ये नहीं है कि हाथी सबसे फिटेस्ट था, या अगर आप फिटेस्ट को इस तरह से लेते हैं तो फिर तो डायनासोर बहुत फिटेस्ट था. डायनासोर सर्वाइव क्यों नहीं कर पाया नेचर में? ठीक है, तो फिटेस्ट की डेफिनेशन ये नहीं है. फिटेस्ट की डेफिनेशन ये है कि जो अडॉप्टिव है, जो एजाइल है, राइट? तो आई गेस आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन और रिस्पेक्टिंग द टाइम लिमिट आई एम डन. वेरी बेस्ट विशेज फॉर ऑल ऑफ यू गाइज फ्रॉम माई साइड. थैंक यू सो मच हामिद भाई. चला, सी यू इन नेक्स्ट सेशन एज वेल. हमें बहुत रात को मेरे ख्याल से मेरे एंड पे आप लोगों की स्क्रीन स्टक आ रही है.
Saad, if you want to take picture or whatever, please go ahead. Yes. Hamid bhai, please give me a confirmation if I'm audible to you. ओके आई थिंक कि मैं ऑडिबल नहीं हूँ. अगर किसी को भी नहीं हूँ सो प्लीज गिव मी अ थम्स अप और अगर आई एम नॉट ऑडिबल. ओके आई एम ऑडिबल सो लेट्स वेट फॉर अनदर मिनट कि हमें हामिद भाई दोबारा ज्वाइन कर लें सो वी विल टेक अ पिक्चर. By the way, I want to ask from you guys, मैं एक randomly किसी से पूछ लेता हूँ. Huzaima, how was the session? What were the learnings? Session was good. बहुत सारी चीजें पता लगी leadership के बारे में और digital leadership क्या होती है इसके बारे में पता लगा. So it was great. Okay, I'm glad. I'm glad. हसन खान जी साथ सर आप लीव नहीं करेंगे आपसे सवाल है. जी सर आप मेरे से बिल्कुल सवाल पूछ सकते हैं. जी सर जी सर सॉरी मैंने एक थोड़ा सा गलत वर्ड यूज करा उसके लिए माफी कि मैंने जो है सिविक लवर का थोड़ा दिल दुखाया मगर जो है ना मुझे बाइक हैवी बाइक पसंद है मैं सिविक नहीं लूंगा हैवी बाइक ही लूंगा. और सेकंड ये कि सर आपसे मुझे ये था कि मैंने एक अपडेशन भी करने का कहा था शायद मेरा मैसेज नहीं पहुंच सका. सर वो ये कहा था कि आप ना हमें रोज एक टारगेट दें कि हम किसी ऐप को या किसी पर्सनालिटी को या किसी बंदे को रीड करें क्योंकि अमूमन हमारी जो एक मिस्टेक है मेरी खुद की मैं अपनी बताता हूँ इन 3 साल में जो मैंने मिस्टेक करी वो यही करी कि मैं कभी रीड ही नहीं करता था. एक बंदे ने अगर कोई अपनी स्टेप उठाया है कुछ भी काम करा है तो मैंने आज तक उसको पढ़ा ही नहीं यार उसने किस किस गलतियों का अपने बारे में लिखा हुआ है किन किन चीजों. तो मैं चाहूंगा कि आप या तो टेक्नोलॉजी का हमें दें टास्क दें या आप कोई पर्सनैलिटी ऐसी करें कि जो है ना हम उसके बारे में रीड करें उसको देखें फिर जो है एक मिशन सेट करें ताकि एक अच्छे तरीके से हम लोग चल सके. जी ये तो अच्छा थैंक यू हसन ये पॉइंट रेज करने के लिए. सो ये हमारी ये एक्टिविटीज पर्सनैलिटी टेस्टिंग की हमारी एक प्लान है राइट ये प्लान होती है. बट द थिंग इज कि मैंने आपको कहा था कि वी आई हैव गिवन यू अ लिंक टू अ यूट्यूब चैनल ऑफ मुजम्मिल हसन राइट मुजम्मिल हसन पॉडकास्ट. सो आई वॉन्ट यू गाइज टू सी दैट पॉडकास्ट फॉर नाउ राइट बिकॉज वो आपकी बिल्डिंग करेगी कॉन्सेप्ट बिल्डिंग जैसे कहते हैं राइट उस कॉन्सेप्ट बिल्डिंग की स्टेजेस से जाते जाते आप नेक्स्ट स्टेजेस के ऊपर जाएंगे. सो मैं दोबारा मैंशन कर देता हूँ थॉट बिहाइंड थिंग्स. ये आप YouTube चैनल पे लिखेंगे सो यू कैन फाइंड अ लॉट ऑफ पॉडकास्ट फाउंडर्स की पॉडकास्ट फॉर एग्जांपल बाजार के फाउंडर पॉडकास्ट या किसी और फाउंडर की पॉडकास्ट आप जरूर देखा करें ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो आपके कॉन्सेप्ट्स बिल्ड हो कि हाउ उसने किस तरह से अपना जितना भी खड़ा किया यूनिकॉर्न वो किस तरह से खड़ा करने की तरफ है राइट. साथ आप एक फाउंडर ब्रेंडन डोमिंस्की के बारे में पढ़े हैं नया पे जो कि स्टॉम फाइबर क्या है उसके बारे में पढ़े सो यू कैन गेट अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन फ्रॉम दैट राइट. तो वो पर्सनालिटी टेस्टिंग तो होगी बट राइट नाउ वी आर फोकसिंग टुवर्ड्स दैट. यस दिस इज मुजम्मिल हसन पॉडकास्ट. सो यस हामिद भाई हैज जॉइंड अस अगेन. हामिद भाई कैन यू प्लीज स्विच ऑन योर कैमरा सो वी कैन टेक अ पिक्चर. ओके एवरीवन प्लीज स्विच ऑन योर कैमरास सो क्विकली वी कैन टेक अ पिक्चर एंड कंक्लूड दिस सेशन. Wait a minute. Habib, you may take a picture, please, and then we can go towards the closing. Please take a picture so we may have a memory for it. Everyone give it a thumbs up.